कायदेशीर असलेल्या जय किसान खाजगी भाजीपाला विरुद्ध निराधार आरोप करणाऱ्यांवर कारवाई करावी या मागणीसाठी शनिवारी जय किसान खाजगी भाजीपाला मार्केट व्यापाऱ्यांनी आंदोलन करून जिल्हाधिकाऱ्यांना निवेदन दिले दिकारा। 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 बेळगाव नगरविकास प्राधिकरणाच्या आयुक्तांनी राजकीय दबावाखाली वापर बदलाचा आदेश रद्द केला आहे याबाबत न्यायालयाचे निकाल देऊन अनेक वेळा समजावून सांगण्यात आले असूनही आमच्या विनंतीकडे दुर्लक्ष करून हा आदेश काढण्यात आल्याचा आरोप करण्यात आला भाजी मार्केटच्या वतीनं मी दोन शब्दच सांगणार आहे की आजपर्यंत जे किसान जे किसान मार्केट चालू झाल्यापासून एपीएमसी मार्केट कधीही बंद नव्हतं कधीही बंद नव्हतं आणि आम्ही बंद करायचा प्रश्न आम्ही कधी प्रयत्न पण केलेला नाही आहे आज हे जे काय लोक सुपारी गुण काम करायला लागलेत आजपर्यंत यांना आम्ही कधी डिस्टर्ब पण केलो नाही आहे त्यांच्या ज्या ज्या केसेस घातले दोन हजार चौदा ते दोन हजार पंचवीस पर्यंत एकही केस त्यांच्या बाजूने झालेली नाही आहे प्रत्येक केस आमच्या बाजूने झालेले आहेत त्याचे पा पूर्ण आमच्याकडं ऑर्डर आहेत तरीसुद्धा यांनी इनलिगली इलिगली म्हणून लोकांच्या मनामध्ये किंवा पब्लिकच्या मनामध्ये जो दूषित केलेला आहे भ्रम केलेला आहे हे इलिगल आहे इलिगल आहे आमच्या मार्केटमध्ये कुठलंही इनिगल काम झालेलं नाही आहे ज्या काही कायद्याच्या चौकटीतून जे काही टॅक्सीस भरायचे आहेत कॉर्पोरेशनला दोन कोटी त्रेचाळीस लाख रुपये भरलेले आहेत बुडा बुडा ऑफिसला पस्तीस लाख रुपये भरलेले आहेत आणि रजिस्टर ऑफिसला भरलेले आहेत असे करून आमच्या कोठ्याने पैसे लावलेले आहेत आज या मार्केटला काही जर धक्का पोहोचत असेल तर आम्ही रस्त्यावर उतरून याचा पूर्ण बेळगावला याचा त्रास होईल त्यासाठी सरकारनं हे मनावर घेऊन ज्या लोकांनी आमच्यावर चुकीचे आरोप करायला लागलेत त्यांना अटक करून कारवाई करावी अशी मी जे केसांतर्फे तुमच्याकडं मोहन बांगवकर भी साहब ने कहा कि कल हम को गए थे तो हमारे साथ के एक साथी उनका नाम मुजावर कल बहुत एक घटना घटी एक एक बेटा तीन बच्चे आठ और दस साल की बच्ची है और कल हम उनके घर पास गए थे तो वहां पे उनके औरत उनका भाई उनके बच्चे जो रो रहे थे वो मातम का है तो मैं जिन जिन लोगों का एक जो नाम इन्होंने लिया मैं उनसे ये कहता हूँ कि अपने अपने दुकानों के लिए ये करने का सिर्फ अपने स्वाद के लिए लोगों की जान मत लो एक एक बच्चा उसका और तीन लड़कियां उसका कौन जिम्मेदार आप बात बात को है ना इसमें मार्केट इनलीगल है इनलीगल है और बड़ा कमिश्नर जो के ये सरासर गलत है क्योंकि पंद्रह दिन का हमने टाइम पूछा था और उसमें उन्हें उल्लेख किया है कि तुम्हारा जो है ये भावी का ये का गलत है क्योंकि हम ऑलरेडी वो बेस हाईकोर्ट में जो ये शेत मोदी मोदगी करके बोल के ऑलरेडी उधर उनको ये डिसमिस हुआ है उसके आगे सुप्रीम कोर्ट भी है तो मेरा एक सवाल ये है कि हाई कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट से भी ये बुढ़ा चेयरमैन जो है जो कमिश्नर है बड़ा है क्या जब वो बात के ऊपर जब वो वो डिसमिस कर सकते हैं तो आप हमारे हम आपको क्या पूछे थे पंद्रह दिन का टाइम पूछो हमारे पास डॉक्यूमेंट आप पंद्रह दिन का टाइम ना देते हैं इमीडिएटली के तो इसीलिए हमारे कारपोरेशन कमिश्नर से भी और डीसी साहब से भी एक रिक्वेस्ट है कि वो जो बुढ़ा कमिश्नर बुढ़ा कमिश्नर जो गलती किया है वो आप गलती ना करें हमें टाइम दे और हम एपीएमसी मार्केट के खिलाफ नहीं है हम हम हमारे हम जिला मंत्री साहब से भी हमारा मीटिंग हुआ का नॉर्थ एम साहब के साथ भी, भी मीटिंग हुआ का हमारी यही है कि दोनों मार्केट चलो आप बात बात को रही के साथ भी साफ इंसाफ अगर आप आपका व्यवहार एपीएमसी में करेक्ट है तो वो वो जय किसान को क्यों आते हैं आपका व्यवहार करेक्ट नहीं है आपका जो तो वजन देने का तरीका गल, गलत है इसलिए वो हमारे पास आते हैं आप अगर व्यवहार में करेक्ट है तो हमारे पास क्यों आते हैं तो कल भी हमारे थोड़े रही आके उम्मीद है मैं भी टीवी में देखा कि दो मार्केट रहने से कंपटीशन बढ़ेगा अगर वो करेक्ट व्यवहार करेंगे तो उधर जाएंगे हम करेक्ट व्यवहार करेंगे तो हमारे पास आएंगे तो ये ये जितने भी लोग हैं इनसे और मेरी खास करके सरकार हमारे नॉर्थ एम राजू सेठ साहब से साउथ एमएलए अभा पाटिल साहब से डिस्ट्रिक्ट मिनिस्टर सतीश जारकेवाड़ी साहब से हमारी रिक्वेस्ट है कि इतने लोगों की बारे रोजी बारे का बारे सवाल है हाँ हिब्बाड़कर मैडम लक्ष्मी हिब्बाड़ मैडम से भी हमारी रिक्वेस्ट है दस हजार लोग आज परेशान है एक व्यक्ति तो चला गया 2019 के अंदर ऐसे ही हमारी मार्केट एक राजकीय दबाव में हमारे तब भी चार लोग मरे थे सात लोग, लोग मरे थे तो आने वाले दिन में आज एक हादसा हुआ है इसका ऐसा कोई भी हादसा ना हो हमारी रिक्वेस्ट है और आने वाले दिन में अगर हुएगा तो हम पूरे जय किसान के वेजिटेबल मार्केट के जितने भी लोग हैं हम रोड पे उतरेंगे हम तो रोड पे उतरेंगे गली से लेके दिल्ली तक जाना पड़े तो भी हम जाएंगे तो और इसके जुम्मेदार जो भी लोग नाम ले इसके जुम्मेदार ये है मैं ऑफिस ये रिपीट करा करा रहा हूँ तीन मासूम उसके बच्चे तीन लड़के एक बेटा उनको कौन देखने वाला उनको कौन पालने वाला बेचारा मानसिक हो गया उनके भाई थे उनको बाहर आके बोला क्या करके बोल के मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा है करके बोल के एक हट्टा कट्टा फोर्टी फाइव का इंसान एक डेढ़ बजे हमारे साथ में रहता है एक घंटे के अंदर है तो उसका इंतकाल होता है कौन जिम्मेदार है उसका तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि आपने कुछ स्वाद के लिए ये लोगों के ऊपर ये ना, ये, ये ना करे दोनों मार्केट चलाए हम एपीएमसी मार्केट के खिलाफ नहीं है एपीएमसी मार्केट भी चलेंगे जय किसान वेजिटेबल मार्केट भी चलेंगे इतना बोल सब, सब के शुक्रवारी आमच्या असोसिएशनच्या काही सदस्यांसह आम्ही महापालिकेच्या कार्यालयात महापौर व आयुक्त यांच्याशी चर्चा करण्यासाठी गेलो असता या घटनेमुळे आमच्या असोसिएशनचे सदस्य इस्माईल मुजावर मनस्तापाने जागेवरच हृदयविकाराच्या झटक्याने कोसळले आणि उपचारादरम्यान त्यांचा मृत्यू झाला त्यांच्या मृत्यूसाठी सिद्धगोड मोदगी राजू टप्पनवर सुजित मुलगुंड व बुडा आयुक्त यांना अटक करावी अशी मागणी करण्यात आली यावेळी मुजम्मिल डोनी मोहन मनोळकर यांच्यासह इतर सदस्य उपस्थित होते संकल्प शिंदे के एम एम मराठी बेळगाव